गोड़ लागतानी समाचार बा बक्सर से एक रिपोर्टर बानी संजय उपाध्याय जी। कोरोना 19 संक्रमण काल के दौरान जिला भर में झोला छाप डॉक्टर के द्वारा धड़ल्ले से हो रहल बा मौत के कारोबार। यह वैश्विक महामारी घोषित हो चुकल बा। कोरोना 19 एह कदर देश पे कहर बरपइले बा कि पूरा देश अचानक थमे खातिर मजबूर हो गइल बा। करीब 70,000 लोग ये महामारी के मौत के गले में लाग गइल बने। खास तौर पे बिहार में अभी भी हालत भयानक बनल बा। पूरा बिहार लॉकडाउन के दंश झेले के मजबूर बा। हालांकि राज्य सरकार से लेके केंद्र सरकार तक यह खतरनाक वायरस के संक्रमण पे काबू पावे खातिर हर संभव प्रयास करता, मगर स्वास्थ्य विभाग के लापरवाही के वजह से कोरोना संदिग्ध के मौत हो जा रहल बा, जेकर कौनो गिनती नइखे। कारण चाहे जो भी हो, मगर उनका मौत के बाद जांच ना होता। हालांकि बिहार सरकार पूरे स्वास्थ्य विभाग के हाई अलर्ट पे रखले बिया। यहाँ तक कि अस्पताल में अन्य बीमारी से भी जूझ रहल लोग के कोरोना जांच कईल बगैर समय से इलाज न मिल पावे के वजह से मौत के मामले में सामने आवता। वहीं ऐसे में जिला में खासकर ग्रामीण क्षेत्र में कुछ रुपया के खातिर झोला छाप डॉक्टर द्वारा धड़ल्ले से कोरोना संदिग्ध मरीज के शर्तिया इलाज किया जा रहल बा आ उनका मौत के मुंह में पहुंचा के अपन जेब गरम कइल जा रहल बा। गरीबी के चक्की में पीस रहल मृतक के परिजन किस्मत के फैसला मान सघर स्वीकार करतने। बदरंग जिंदगी के टूटे फूटा पहिया के संजोए में लागल बने। ऐसने एगो मामला जिला के इटाढ़ी प्रखंड अंतर्गत इंदौर गांव में देखे के मिलल, जहां एगो कोरोना संदिग्ध व्यक्ति के झोला छाप डॉक्टर अपना इलाज से ओकरा के मौत के गला में पहुंचा देलस। मृतक के परिजन एवं गाँव वाला के मानी जाए तो करीब 55 वर्षीय छोटे लाल शाह के बुखार खांसी के शिकायत रहे। वो अपना गांव में डिस्पेंसरी चलावत कादिर अंसारी से सही दवा करावे के इलाज आ शर्तिया इलाज करावे के कह के कादिर अंसारी ओकरा के अपन झांसा में फंसा लेले आ 12 दिन तक इलाज करत रहलन। अचानक एक दिन ओकर सांस फूले लागल, जेकरा के देख झोला छाप डॉक्टर ओकरा पानी चढ़ा देले, जेकरा से तत्काल ओकर मौत हो गई। मामला में सिविल सर्जन जितेंद्र नाथ बतैले कि ऐसा डॉक्टर पे शिकंजा कसे खातिर प्रखंड स्तरीय टीम गठित कइल गइल बा। दवाई चला रहे थे, लेकिन दवाई से कुछ फायदा नहीं था। ऐसा लोग पर कार्रवाई हुई। आई सुनल जाओ परिजन ग्रामीण CS के बयान। छाती जो है इतना में मारने लगे। अच्छा हाँ, और एक घंटा में उसका मौत हो गया। अब देखे थे खुद? हाँ, वहाँ तो पूरा भीड़ लगा था, भी देखे वहाँ पे। अच्छा, और कितनी देर सुबह में अचानक ऐसे सीना करने लगा था? हाँ, सुबह में हाथी उसका चालू हो गया और 1-2 घंटा के बाद मर गया। अच्छा, यहाँ पे डॉक्टर लोग क्या उसको आपको जानकारी हो, अगर आप उस गांव के हैं, उस मोहल्ले के हैं, तो अगर आपको जानकारी हो कि डॉक्टर लोग क्या सलाह दिए थे उसको कोरोना जांच कराने के, कैसे दवा कर रहे थे? ना, वो लोग सलाह नहीं देते, अपने से मतलब कर रहे थे। अच्छा, यहाँ पे कौन डॉक्टर आपको पता है कि यहाँ पे कौन डॉक्टर कर रहा था? यहाँ पे वो मुसलमान में डॉक्टर, उनका नाम तो नहीं जानते हैं। अच्छा, वहीं इलाज कर रहे थे। अच्छा, आपका नाम क्या है? प्रिंस श्रीवास्तव। अच्छा, कहाँ के? यहीं के? हाँ, इंदौर के। धन्यवाद। कैसे भइल इनकर मौत? कैसे भइल मौत? सर्दी बुखार ल कहिया से? कहाँ दवाई करत ल जा? गाँव में क्या कराई है? गाँव में क्या कराई है? बोलो किसके यहाँ करा रहे थे दवा? अच्छा, क्या नाम है इनका डॉक्टर का? स्तर से प्रत्येक प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी को ये झोला छाप चिकित्सकों का जांच करने के लिए दिया हुआ है, जिसके लिए कि प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी वहां के CO और ज़रूरत पड़ने पर थाना से अपना ये सहयोग लेकर के उस जगह में अपना जांच करेंगे और उसके बाद अपना जो उस पर कार्रवाई करेंगे। सर, ऐसा भी सुनने में आता है कि लोग कंप्लेन का इंतजार करते हैं, जो भी टीम गठित हुई है आपके द्वारा, तो कंप्लेन का इंतजार। कई मामले ऐसे आते हैं कि लोग कंप्लेन नहीं कर पाते हैं और ऐसे में उन डॉक्टरों का हौसला दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है और आगे अपना कार्य वैसे जारी रखते हैं। ऐसे में क्या कुछ अलग आप लोगों के द्वारा किया? आखिर प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी को सूचना तो प्राप्त होनी ही चाहिए कि किसी माध्यम से उसको जानकारी तो होनी चाहिए कि इस आदमी ने, इस झोला छाप ने इस तरह का कार्रवाई किया है जिसके कारण जो है इस तरह की घटना घटी है। तो अब उसके लिए जो है उसको प्रभारी को सूचना प्राप्त होना ही चाहिए। सूचना प्राप्त होने पर वो तुरंत इसकी कार्रवाई करेंगे
अन्यथा फिर हम इस मैटर के लिए हम मिताली प्रभारी को लिखेंगे कि जो है उस पर जानकारी प्राप्त करें, इतना प्रयत्न किया जाए। थैंक यू।